Exercise 10A, question 1. We are given AB is equal to AC. Angle A is 48 and angle ACD is 18 degree. We are required to prove that BC is equal to CD. Now we have done isosceles triangle concept. Agar tumhe prove karna hai ki BC aur CD equal hai, to tumhe uske base angles pehle equal lane padenge. Ye lo. Okay? बिकॉज हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन उसके अलावा है नहीं कि हम दो ट्राइंगल्स को ऑपरेंट प्रूव करें देन दो साइड्स को इक्वल ला सकते हैं. अभी इस डायग्राम के हिसाब से वी विल फाइंड आउट द मेजर्स ऑफ दीस टू एंगल्स, एंगल बी एंड एंगल सी, व्हिच ऑब्वियसली आर गोइंग टू बी इक्वल. इसीलिए बीसी और एसी भी इक्वल. सो नाउ आवर मेन एम इज टू फाइंड आउट मेजर्स ऑफ एंगल बी एंड डी. फर्स्ट ऑफ ऑल सपोज हम लोग एंगल बी फाइंड आउट करें. ओके, तो पूरे बड़े ट्राइंगल में ए बी और ए सी इक्वल है, तो कौन से दो एंगल्स इक्वल है? बेस एंगल बी एंड सी आर इक्वल. ये 48 है, बी और सी इक्वल. सपोज तुम उनको एक्स एक्स कंसिडर करो तो 180 के मेथड से तुम्हें एंगल बी मिल जाएगा. देन वी विल सी एंगल बी को कैसे फाइंड आउट करते. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इन ट्राइंगल ए बी सी, ए बी equals to AC you are given. Therefore, angle ABC equals to angle ACB. Suppose consider this for X. इसका reason क्या आएगा? Angles opposite to angles opposite to equal side. So we take the measure angle A plus X equals to 180. Or you can write first names. Confusion hota hai to. Angle B plus angle C equals to 180. Sum of angles of triangle. So angle A ka value kya hai? 48. B or C hai X. So 2x equals to 180 minus 48. 180 minus 48 gives you 132. X equals to 66. So tumhara angle B aa gaya 66. Okay. B और C equal है, but अभी C फिलहाल required नहीं है, so we are not writing. हमें क्या लाना था? B और D को equal लाना. As of now, हम C का मेजर नहीं लिखते इसी. Now we are required to find out angle D. Angle D कहाँ से मिलेगा? A and C are same base angles. If we take this diagram separately, this is exterior angle of this triangle. So B D C equals to this plus this. बाजू वाले को छोड़ के बाकी दो angles. Exterior angle is sum of two interior angles. So we will mention angle BDC. BDC is exterior angle of triangle. BDC is exterior angle of ADC. Therefore, angle BDC equals to angle A plus angle ACB. A का हम वन लेटर नेम लिख सकते हैं बिकॉज आजू बाजू कुछ एंगल नहीं है. C का हम थ्री लेटर नेम लिखेंगे बिकॉज C के यहाँ से दो तीन एंगल्स फॉर्म हो जाते हैं. एक्सटीरियर एंगल इक्वल्स टू सम ऑफ इंटीरियर ऑपोजिट एंगल. Just 18 plus 48 gives you 66. So we'll mention this 1 and 2.
angle BCAP IR 66 and angle BDCP IR 66. Do you equal hai? So, in triangle BDC, angle B or three letter name likh sakte ho tum BBC equals to angle BDC from 1 and 2. तो ये और ये इक्वल आ गया तो उसकी ऑपोजिट की दो साइड्स इक्वल है देयरफॉर BC इक्वल्स टू CD. इसका रीजन क्या आएगा अपोजिट साइड्स साइड्स अपोजिट टू इक्वल एंगल्स साइड्स अपोजिट टू इक्वल एंगल्स हेंस Next question 2, we are given sides BD, AD and BC are equal and we are given exterior angle ACE which is 130. We are required to find out certain angles. First is ADC. ADC, इसको mark करते पहले. So ADC कैसे मिलेगा तुम्हें? Forget this part. तुम्हें ACE पता है. तो AC is exterior angle, it will be equal to what? Angle A plus angle B. This and this, right? Yeah. But मैम linear पे. But यहाँ पे exterior angle concept use नहीं हो सकता. Exterior angle concept कब use होगा? जब तुम्हें exterior angle पता है, एक integral angle पता है, दूसरा find out करना. इधर हमें दोनों भी नहीं पता है. So ये here will start का संबंध linear पे. Okay? So first of all हमें ये angle मिलेगा. Then ये किसको equal होगा? DAC because AD और DC equal है तो these two angles are equal वो equal होगा फिर third angle हमें ये बात okay so first we'll start a summary linear pair angle ACE plus ACE plus linear pair में क्या है ACD is equal to 180 While you take angles in straight line or linear pair, हमेशा एक check करना चाहिए, ये vertex same होना चाहिए. Obviously because we are taking adjacent angles, तो adjacent angle का vertex हमेशा same होता है. Okay? So linear pair angles. Therefore, ACE का value पता है 130, ACD नहीं पता है. So angle ACD equals to 50. ओके अब ये 50 मिला हमें नेक्स्ट स्टेप क्या लेना है आइसोसेलस ट्रायंगल का विच ट्रायंगल इज आइसोसेलस ओवर हियर एडी एबीडी हमें भी कौन सा कंसीडर करना है बोले दोनों है वी आर गोइंग टू कंसीडर एडीसी ट्रायंगल ओके एडीसी तो एबीसी सो इन ट्रायंगल एडीसी व्हाट इज इक्वल एडी इक्वल्स टू डीसी गिवन So which two angles are equal? Angle DAC and angle DC. DAC and DCA. Value क्या है ACD के? 50. 50. So 50. Angles opposite to equal side. ये 50 है तो ये 50 है अभी हमें फाइंड आउट क्या करना था ADC वो कहां से मिलेगा सम ऑफ ऑल एंगल्स सम ऑफ ऑल एंगल्स ऑफ ट्रायंगल इज 180 सो हमारा नेक्स्ट स्टेप ये एंगल ADC प्लस एंगल डी आ गया बीच में ए चाहिए सी चाहिए DAC प्लस ACD equals to 180 angle sum property or sum of angles of angle ADC हमें find out करना है BAC 50 है ACD 50 है so ADC आएगा 80 ये आ गया हमारा first right
then हमें फाइंड आउट करना है ए बी सी. ए बी सी सो वी हैव टू मेथड्स ओवर हियर. तुम्हें एडीसी पता है 80, तो उसके बाजू वाला क्या होगा 100. सिंपल. अभी ये बीडी और डी ये दो साइड्स इक्वल है, तो व्हिच टू एंगल्स आर इक्वल? एंगल बी एन है, तो वो दोनों x x होंगे, तो वापस 180 में से माइनस करोगे तो क्या आएगा 40 आएगा. सेकंड मेथड इज तुम डायरेक्टली फाइंड आउट करो. ये एंगल है 80 बराबर, तुम्हें पता है इस ट्रायंगल में दोनों x है, तो AD से एक्सटीरियर एंगल हुआ इस ट्रायंगल का, तो ADC इक्वल्स टू बाजू वाले को छोड़ के बाकी दो, तो ADC equals to this plus this, so x plus x equals to 80, x equals to 40. अगर तुम्हें remote integral concept नहीं याद आता, तो we can follow the longer method. Okay? So next part is in triangle ADB. कौन सी दो sides equal है? BD और AD. BD equals to AD. So which two angles are equal? Angle ABD and angle DAB. An angle DAB. Angles opposite to equal side. We'll take them. Suppose x. Don't find out either. A, B, D और ये है C. So, तो ये आया 80, ये हमने लिख लिया X और X. So, next part, angle A, D, C is exterior angle of triangle A, B, D. So angle ADC equals to what plus what? ADC. Angle ADC equals to what plus what? BAD plus CD. BAD plus DAC. Three letters यहाँ से नहीं बोलो, जो हमने इधर लिखे. ABD और DAB ये दो नाम हैं. यहाँ सेम नेम लिखो तो तुम्हें सब्सटीट्यूशन में कंफ्यूजन नहीं होगा. Exterior angle equals to sum of interior opposite angles. So 80 equals to x plus x. Therefore x equals to 40. ये x कौन है तुम्हारा? एंगल ए बी सी. ये आया सेकेंड आंसर. नाउ थर्ड पार्ट इज B A C. सबसे इजी. फॉरगेट एवरीथिंग. तुम्हारे पास बड़ा ट्रायंगल कंसीडर करो A B और C. ये है तुम्हारे पास 130, ये आया तुम्हारे पास 40. बराबर बीच का लाइन भूल जाओ तो ये कहाँ से मिलेगा? एक्सटीरियर एंगल कंसेप्ट से. A C T इज एक्सटीरियर एंगल, तो दिस इक्वल्स टू दिस प्लस दिस 90. तो ये आ जाएगा तुम्हारा 90. सो एंगल ए सी ई इज एक्सटीरियर एंगल. ए सी ई इज एक्सटीरियर एंगल ऑफ ट्रायंगल ए बी सी. तो देयरफॉर ए सी ई इक्वल्स टू ए सी ई इक्वल्स टू व्हाट प्लस व्हाट? Angle ABC and angle BAC. ABC plus BAC. BAC. बाजू वाले को छोड़ के बाकी दो. Sorry, C नहीं आएगा. B लिखा तो A आएगा. BAC.
ये सी 130 था, बी 40 है, smaller triangle BC equals to CD and these two lines are parallel. We are required to find out angle CDE and angle BC. Mark angle CDE. Okay, so first tumhe pata hai ye 128 hai. और तुम्हें पता है AB और AC इक्वल है, फॉरगेट दिस बोथ लाइंस, AF है, ये A है, ये B है और C है, ओके, सो व्हिच टू एंगल्स विल बी इक्वल, व्हाट इज गिवन टू यू, एंगल बी एंड एंगल सी, इन ट्रायंगल ABC, AB इक्वल्स टू AC, गिवन therefore angle ABC equals to angle ACB. Simple. Isosceles triangle I'm answering. Angles opposite to equal sides. We'll name them X. Q to get ये वाला angle 128 है, तुम्हें पता है. और ये दोनों इक्वल है, सो दिस इक्वल्स टू दिस प्लस दिस एक्सटीरियर एंगल, सो एंगल FABइज एक्सटीरियर एंगल ऑफ ट्राइंगल FAB इज एक्सटीरियर एंगल ऑफ ट्राइंगल ABC. Therefore, angle FAB equals to what plus what? Angle ABC plus angle BCA. FAB equals to this plus this? No. Baju wale ko chhod ke, baki do. ABCA. ABCA and AC. Exterior angle equals to sum of interior opposites. FAB का वैल्यू है 150, ये है दोनों x, therefore x equals sorry 128, तो x equals to 64, तो ये दोनों आ गए 64. हमें फाइंड आउट करना है क्या ये वाला है CD, DC, so we got this 64, हमें पूरा ये 64 मिला, हमें खाली इतना वाला पार्ट चाहिए और इसका z shape angles यहाँ पे नहीं है because तुम्हें ये वाला angle पता होना चाहिए, खाली ये वाला. So now we are going to take the smaller triangles यहाँ पे BC और CD equal. ये BDC है, BC और CD इक्वल है, तो कहाँ से दो एंगल्स इक्वल है? एंगल CBD और CRB, ये दोनों एंगल्स इक्वल है. सो सपोज इसको हमने नेम किया वायर और ये है, तो ये B क्या है 64, तो ये भी क्या होगा 64, 64 है तो ये भी 64, ओके. नाउ इस छोटे ट्रायंगल में ये दोनों 64 है, तो ये वाला थर्ड एंगल मिल जाएगा 180 में से माइनस करोगे तो ये एंगल मिलेगा, फिर ऑर्डिनल एंगल्स होंगे बिकॉज ये जेड शेप एंगल फॉर्म, तो ये भी 52 है, ओके. सो हम ले रहे कौन सा ट्राइंगल पहले, डीबीसी, इन ट्राइंगल डीबीसी कौन इक्वल है बीसी और सीडी, गिवन therefore angle
ABC equals to angle BDC equals to 64. Angles opposite to equal sides. अभी ये हो गया. Next step अपना क्या था? Plus ये third वाला छोटा वाला angle find out. So angle DBC plus angle BDC plus B आ गया, बीच में D आ गया, C नहीं आया. तो BC equals to 180. Angle sum property. तो ये दोनों 64 64 है. So therefore angle BCD is 52. अभी ये 52 है, तो ये भी 52 आया alternate axis. Alternate angle step क्या लिखोगे alternate angles के लिए? D is parallel to BC. D is parallel to BC. Transversal का नाम? DC. ये transversal है BC. BC is transversal. Given. Therefore angle EDC equals to angle BCB या BCD whatever. Alternate angles. BCD 52 है, तो EDC भी 52. We'll write CDE because name वहाँ पे CDE है. हमने उल्टा लिखा. EDC, CDE के समान जैसे हम बीच में D आना चाहिए. We'll name this triangle. Yeah, we are first one. अभी हमें find out करना है क्या? BCE. BCE. एकदम सिंपल है. तुम्हें पता है पूरा एंगल क्या है? 64. ये कितना है? 52. 64 minus 52 तो ये छोटा वाला पार्ट बचेगा. सिंपल. So, no big concept to apply. खाली देखो BCE. हमारे पास ACB की वैल्यू है ना, X64 आया था, तो हम पूरा ACB लिखते हैं. एंगल ACB इक्वल्स टू व्हाट प्लस व्हाट? एंगल ACD प्लस एंगल DCB. ACD प्लस BCB. ACB ये दो पार्ट्स लिखने खाली हमें. ACD प्लस BCB. इसका कोई रीजन नहीं आएगा. ACB का वैल्यू हमें आया था 64. DCB का वैल्यू, DCD का वैल्यू 52. DCB 52. You have to write reasons. 64 कहाँ से आया था हमें? Second. X. ACB X64 आया था. From 2. 1 और 2 हमने already कर दिए थे. 3 कर दिए थे. From 3 and 1. Therefore angle ACD equals to 12. ACD is nothing but BC. Same ही है नहीं? हम इसे start कर रहे हैं. इसे start. That is angle BCE equals to 12.